राधा रानी जी का महल दिख रहा है ऊपर। नहीं नहीं चलो, हाँ सीढ़ी से जाएंगे, सीढ़ी से जाएंगे, सीढ़ी से। ये बाइक वाले आते हैं आपको ऊपर मंदिर छोड़ने के लिए। ये नहर है और नहर के नाले पानी गिर रहा है पूरा। ये सुबह बरसाने की सुबह। शांत एकदम मस्त। और ये बस राधा रानी की गली चालू हो गई है। राधा रानी की गली का कुछ ही दुकानें खुली हैं। 5:15 बज रहा है सुबह का। ये देखिए राधे श्री राधे। ये सीढ़ियाँ आगे राधा रानी मंदिर की। नहीं नहीं दीदी नहीं भाई। अरे मैं 50 तो बैठो आप करो। वीडियो कॉल हो रही होंगी, डब्बे रहने दो। दोनों लोग ढेर हो गए हैं। भगवान भास्कर देव प्रकट हो रहे हैं अपनी लालिमा के साथ।
सुबह हो गई, दर्शन हो गए, मंगला आरती के दर्शन हो गए, अब पट बंद हो गए। अब जो है मंदिर खुलेगा 8:30 बजे सुबह। दर्शन करते हैं। और ये रहा बरसाना सुबह की लाली माँ के साथ। गड्डी ऐसी कैसी सुबह की श्रृंगार आरती में जाते हुए आंटी चौकी है, इनकी तबीयत ख़राब थी तो इनको बाइक में बैठा दिया था फंक्शन है, तो वो बाइक से ही जाएंगी। पेपर चल रहा है, पेपर। निकल चुके हैं राधा कुंड के लिए, दर्शन हो गए हैं बरसाना में, अब जा रहे हैं वृंदावन। ठीक है भाई, आ गए हम लोग। राधा कुंड वाली रोड है, गली। ये देखिए पूरे तालाब, इधर तालाब, पतली सी ये रोड है ये। राधा कुंड। राधा कुंड भाई, पैर बहुत जल रहे हैं। ये है राधा कुंड। राधा कुंड में प्रसादी कराने के बाद अब निकल जाते हैं वृंदावन के लिए। और फिर हम लोग आए हैं निम्बार्क, ये गौशाला है यहाँ पूरी बढ़िया।